डेनमार्क में जॉब्स अवेलेबल है, स्पेशली जॉब कैटेगरी जो है वो है ब्लैक स्मिथ या फैब्रिकेटर। अगर आप 10th पास है, 12th पास है, डिप्लोमा है, डिग्री है, बट रिलेवेंट आपके पास कुछ तो ब्लैक स्मिथ या फैब्रिकेटर का रिलेटेड डिप्लोमा या डिग्री आपके पास होना चाहिए। तो एक्सपीरियंस, मिनिमम एक्सपीरियंस आपको 3 से 5 साल का होना चाहिए। एज अ ब्लैक स्मिथ या फैब्रिकेटर आपको 3000 से 4000 यूरो के बीच में सैलरी मिल सकती है। मतलब 37,000 DKK से 42,000 DKK तक आपको सैलरी मिल सकती है। अगर डेनमार्क में आपको ये स्किल्ड वीज़ा मिल गया तो मिनिमम टू मिनिमम आपको 5 साल का वर्क परमिट मिलता है, और ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है डेनमार्क में जाके काम करने के लिए।